कंट्रोल रूम से मैसेज मिला, दानी भवन के सामने जो नई बिल्डिंग बनी हुई है उसमें आग लगी है। तो यहाँ से हमारे हिसाब गया और वहाँ गोदाम में जो दुकान थी उस पर कोई मालिक तो कोई मौजूद नहीं थे और तो नैप सामान पड़ा था, उसमें आग लगी, वो कंट्रोल कर लिया और कोई जनहानि नहीं हुई। कौन मालिक है? मालिक अभी तक नाम पता तो मालूम नहीं है। कितने का माल जला होगा? अभी इसमें तो रिपोर्ट कुछ भी नहीं दी है, मालिक मोतबे तो भी मौजूद नहीं थे। सर क्या क्या पड़ा था उसमें वैसे? ये गोदाम था, नैपकिन वगैरह और कार्टून वगैरह भरे पड़े थे। कितने बजे की घटना थी सर? ये रात तो 1 बजे की बात है सर। आपका नाम? मेरा नाम हर्षरूप सोनी, LFM इंचार्ज।